एक शिक्षक था जो हर दिन पानी से सिंघाड़े निकालकर उन्हें उबालता और बहुत खुशी से खाता था। उसका एक बहुत ही प्यारा दोस्त था, एक छोटा तोता। शिक्षक के लिए तोता रोज तालाब पर उड़कर जाता और टोकरी भरकर सिंघाड़े लेकर वापस आता। दोनों की जिंदगी बहुत खुशी से चल रही थी। एक दिन तोता हमेशा की तरह सिंघाड़े लेने तालाब पर गया, लेकिन अचानक तालाब में तेज लहर उठी और उस लहर के बहाव में तोता बहुत दूर बह गया, इसलिए वह समय पर घर वापस नहीं आ सका। शाम हो गई, लेकिन तोते का कहीं पता नहीं था। तोते को न पाकर शिक्षक चिंता में इधर उधर तलाश करने लगा। खेतों में, रास्ते के किनारे, तालाब के पास, हर जगह ढूंढने पर भी उसे तोता नहीं मिला।